हेलो दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज पंप का कॉन्टेक्टर साउंड कर रहा है, तो दोस्तों मैं इसको आज ठीक करके और चेक करके बताते हैं ये किस लिए साउंड कर रहा है और देखते हैं क्या है खोल के इसमें। ये बोलो। ठीक है दोस्तों, अब चेक करते हैं इसको कि वायर कहीं लूज़ तो नहीं। एक कारण होता है इसका, वायर लूज़ होगा तब भी ये साउंड करेगा। दोस्तों ये हमारा वायर कहीं लूज नहीं है तो इसका प्रॉब्लम नहीं है। दूसरा प्रॉब्लम दोस्तों, अब इसको बाहर निकाल के खोल के अब देखते हैं इसमें दूसरा प्रॉब्लम क्या है। अब खोल लेते हैं इसको। तो देखते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम हो सकती है। अभी हम टेबल पे ला के रखे हैं इसको, देखते हैं खोल के। दोस्तों इसमें कार्बन जमा हुआ था तो हमने पेट्रोल से इसको धुल दिया, अच्छी तरीके से साफ़ कर दिया। अब इसको हम फिट करते हैं। ये इसका लॉक है, ये पिन जो है इसकी लॉक होता है। दोस्तों मैंने कॉन्टेक्टर को कंप्लीट कर लिया है। अब देखते हैं, लगाते हैं इसको, वायरिंग करते। दोस्तों ये हमने कॉन्टेक्टर लगा दिया है। अब इसको मैं चालू करके पावर सप्लाई देके देखता हूँ कि साउंड करता है या नहीं। दोस्तों इस कॉन्टेक्टर में यह प्रॉब्लम थी कि ये इसमें जंग लगा हुआ था, तो उसको मैंने पेट्रोल से धुल दिया, साफ़ कर दिया, तो हमारा ये कॉन्टेक्टर साउंड करना बंद कर दिया। ये देखो अभी मैं ऑन कर रहा हूँ तो ऑन करते ही साउंड नहीं करेगा। ये रहा। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो लाइक एंड कमेंट सब्सक्राइब ज़रूर करें। थैंक यू।